Annyeonghaseyo chingus, welcome back to my channel. This is me Alina Mirza and I'm starting a vlog with again a parcel. So yeah, that is a random parcel again and it's something very, very special. Oh my god, phone aa gaya hai parcel wale ka, to main jaake leke aa rahi hu. Ladies and gentlemen, will you please stand? Okay, so for this one, actually wait. Yeah, so this one I was like super excited because it's related to something which is like super close to my heart, which is BTS. So I just ordered a BTS bottle. So let's just see. पार्सल कटर हमें चाहिए बट अभी उसके लिए जाना पड़ेगा, तो हम पुराने तरीके से खोलते हैं जैसे हम पहले खोला करते थे जंगियों की तरह. तो पैकेजिंग कुछ इस तरीके से है, ब्राउन कवर में पैक करा हुआ, जैसे जिसमें हम लाइक कॉपीज चढ़ाते थे वो वाले में, और बहुत मुश्किल पैकेजिंग है, लाइक इट्स टू डिफिकल्ट. ओपन. Hey was sunshine, I was midnight train. You want to hate me, you hate to love me, I'm taking back what you have taken from me, you're mistaken honey someday. Remani. Hold up. Okay, so that's my BTS bottle. That is amazing. Okay, so it looks very aesthetic, cool. थोड़ी मुझे बहुत लाइट वेट लग रही है बट चलेगा. प्लस इसके साथ एक अटैचमेंट आती है, वो नहीं है इसमें, बट एनीवे इट्स अ नाइस बॉटल. Yeah, so I'm like super happy. So one more collected to my BTS goodie bag. I'm gonna be like making a haul of all the BTS related items that I'm having, related to posters, to books, to everything that I'm like having related to it. Yeah, I think that's so cool. Life was sunshine, it was midnight rain. With every kid I sing on my hand. Oh my god, yummy guys! Just look at this. This is choco pies. मेरा वाला कौन सा? मेरा वाला बिल्कुल नया होना चाहिए. आपका नया नहीं था. और हम ये माइक्रोवेव करके नया. ना तुम एक चूज करो, कभी उसमें से कभी उसमें से. ओके गाइस, सो आज जो है मैं लग गई हूँ सफाई अभियान में. As you can see, so this is all the mess that I created in recent days, and I just like spent a lot of money, like a spendthrift person. Though I'm never, I was never a spendthrift person, but sometimes I don't know what happened to me. This is not me. I am a complete money saver, but I'll be controlling from now on. आज मैंने लास्ट कुछ ऑर्डर करे हैं, तो उसके बाद फिर I'll be controlling for sure. इसके बाद तो बस पक्का कुछ नहीं करेंगे. या क्योंकि अब समेटना बहुत मुश्किल हो गया. मैंने साइड डोर्स खोल दिए. I'm gonna be like sorting it. Just look at this. Just look at this. Everything is getting sorted. Give you advice, cause okay guys, so आज का दिन जो है बहुत ज़्यादा गया है पूरा sorting and all that. Okay, so अभी in this vlog I'm gonna be making you see what I have like what I have prepared in this drawer. Like I just made it Sana, can you just please make it a bit low. So I'm gonna be playing, actually not playing, I'm gonna be doing what's in my drawer, because that when I just get up, when I get up early in the morning, suppose I'm getting up. So I need to get ready as fast as I can, and sometimes what happens is I don't get my personal makeup and skincare things, which used to be just out, okay, always out, but I don't get it. Jiski wajah se I get like late a lot at times, or sometimes I just give it up, I just go like this without any skincare and all. So that's why I thought कि एक ये जो मेरी साइड ड्रॉअर है इसको एक ऐसी तरीके से सेट करेंगे जिसमें हमारा सारा बेसिक आइटम होएगा, ओके, जो रोज डेली लाइफ में हम लोग यूज करेंगे. सो दैट्स व्हाट आई एम गोना बी लाइक शोइंग कि मैंने क्या पूरी सेटिंग करी है. या ये रही ड्रॉअर, और ड्रॉअर तो दिखाओ. ओके, सो दिस इज द ड्रॉअर एंड आई एम गोना बी शोइंग यू व्हाट्स इनसाइड इट. पहले तो तुम इसको दिखाओ कि मैंने कितनी सुंदरता से इसे ड्रॉअर को दिखाओ. या सो अब बाहर रख लो. तो इसमें जो बेसिक आइटम्स मैंने रखे हैं वो ये हैं. सबसे पहला तो दैट्स आई शैडो पैलेट, और आई शैडो पैलेट है ये. इसको मैंने सेट करा हुआ है पूरा आई शैडो पैलेट को. सना को बिल्कुल कैमरा पकड़ना नहीं आता. सना, आई डोंट नो व्हाट यू आर डूइंग. यू आर सो गुड फॉर नथिंग. तुम्हारे से अच्छा तो मैं एक रोबोट ले लूं. ऐसे रखो बेटा, ऐसे क्या है. या बस डू इट लाइक दिस, डोंट शिफ्ट इट हियर एंड देयर, जस्ट सेट द कैमरा हियर. आई डू इट फास्ट, ओके.
सो दैट्स माई आई शेडो पैलेट। सो मुझे याद है जब मैं हॉस्टल में गई थी तो ये बिल्कुल नया का नया था, ओके, बट जब मैं वापस आई तो मैंने देखा इसका कबाड़ा मचा दिया मेरी बहनों ने, तो ये पूरा तोड़ दिया था। Let me clear, बहन not बहनों। I don't know, I don't use that। ओके whatever, बट या जो भी है इन्होंने इसका कबाड़ा मचा दिया था। तो अभी मैंने क्या करा है, ये टिश्यू लगा दिया और यहाँ पे टेप कर दिया ऐसा, तो इसलिए ये ऐसा कुछ ढंग का लग रहा है, अदरवाइज इसका बहुत बुरा हाल हो गया था। और ये बिल्कुल नई पैलेट थी, तो मैंने सोचा ये बेकार पड़ी हुई है, इससे अच्छे से रोज की डेली लाइफ में यूज करेंगे, बिकॉज एवरी काइंड ऑफ हाई शैडो इज देयर। सो या एक ये चीज़ हो गई। देन आई हैव दिस, इसके अंदर मेरे एयरफोन्स रखे हुए हैं, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है एयरफोन्स गायब हो जाते हैं। तो अब मैंने सोचा अब इसे बिल्कुल तमीज़ से सेट करके इसके अंदर डाल दिए जाएंगे, तो जब भी मेरे को यूज़ करना होगा यहीं से निकालो, यहीं पे वापस डाल दो। देन द थर्ड थिंग इज दिस, सो दैट इज सेटाफिल की डेली एडवांस अल्ट्रा हाइड्रेटिंग लोशन। और ये वाला जो लोशन है आजकल मैं ये यूज़ कर रही हूँ सिर्फ, और इसका मुझे अभी रिव्यू वगैरह भी देना है। So yeah, it's good for like sensitive skin, and as you all know that my skin is like super sensitive, just like me. So that's what I'm using these days. I'm gonna be like making a review vlog of it super soon. Then I have kept this body mist because ये हम लोगों को बहुत ही अच्छा लगा था सना, वैनिला वाइब। So ये जो है बाहर निकाल दिया मैंने एक, अब ये बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा मुझे भी पता है, बट ये बहुत अच्छा है, वैनिला का इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है एंड बहुत ही अच्छा है, मतलब सबको बहुत पसंद आया ये वाला मिस्ट। सो ये मैंने सोचा ऐसे बाहर ही निकाल के रखते हैं। And then I have this is blush cheek and lip tint and it is rose coral। so ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव चीज़ है, लिपस्टिक भी ना हो, कुछ ना हो, बस ब्लश ना हो, बस आप ये निकालो और जल्दी जल्दी लिपस्टिक भी लगा लो, इससे ब्लश भी लगा लो। अभी जैसे वीडियो शूट करने से पहले आई वॉज लाइक बेयर मेकअप, सो मैंने फिर सोचा जल्दी से बस यही लगा दिया मैंने, और देखिए थोड़ा सा लुक अच्छा लग रहा है काफ़ी, है ना, लाइक बहुत ही मिनिमल सा भी, और ऐसा ही लग रहा है जैसे बिल्कुल ही सो के उठे। So the next item is this is illuminator। हालांकि I don't use it much while going to the college and all, but sometimes बहुत कभी और मन करता है थोड़ा सा ग्लो करने का, तो इसलिए मैं लगा लेती हूँ। जैसे मैंने हैंड नहीं रख दिया बाहर। बाकी दिस इज आइज एंड शाइन ऑल या एक्टिव आयुर्वेद, तो ये एक अंडर आई क्रीम है। तो क्या होता है, हमने बहुत सारी चीज़ें खरीदी हैं, बट क्या होता है कि कुछ जो मेन आइटम्स होते हैं जैसे क्रीम एंड ऑल ये तो यूज़ में आ जाती हैं, बाकी ऐसी चीज़ें जो होती हैं वो अंदर ही रह जाती हैं। तो मैंने सोचा सबका एक एक चीज़ हम निकाल लेते हैं, जैसे सीरम है कुछ है, तो ये यूज़ भी आ जाएंगी और हम इन्हें सही से यूज़ भी कर लेंगे। अब हम क्रीम लगा लेते हैं बट अंडर आई क्रीम नहीं लगा पाते हैं, तो इसलिए मैंने निकाल के रखी है ताकि हम अंडर आई क्रीम भी साथ के साथ यूज़ करते जाए। और फिर है हमारे पास एक फेसेस कैनेडा का ये ब्लश, तो ये भी मैंने एक ब्लश रख दिया था निकाल के कि कभी ब्लश लगाना हो डिफरेंट शेड। Then I've also kept two lights over here because I used to lie down here, so sometimes I want to create a vibe। ब्लू लाइट भी मुझे ढूंढ के रखनी है, पता नहीं कहाँ रखी है, तो मैं यहाँ पे थोड़ी देर लाइट जला के एक बहुत ही वार्म सा एनवायरनमेंट बनाना चाहती हूँ, तो इसलिए मैं 2 लाइट मैंने यहाँ पे रख दी है। और देन आई हैव दीज 2 वॉचेस, सो वन इज स्मार्ट वॉच, वन इज डिजिटल वॉच ही कहते हैं ना सर, व्हाटएवर। तो ये दोनों रख दिए हैं, कभी मेरा ये पहनने का मन करता है, कभी मेरा ये पहनने का मन करता है, तो और जब मेरे को पहनने का मन करता है दोनों में से कुछ नहीं मिलता है, तो अब जो है इस ड्रॉर में रहेगा। और सबको बता दूँ इस घर में कि ये ड्रॉर में जो चीज़ें हैं बस वही रहेंगी, ना कुछ ऐड हो ना कोई हटे यहाँ से कुछ, ना कुछ ऐड हो ना कोई हटे यहाँ से कुछ, ठीक है। नेक्स्ट आई हैव केप्ट लाइक 2 लिपस्टिक शेड्स, एक तो ये है दिस इज लाइक फेसेस कैनेडा की, और एक है ये। तो मैंने ज़्यादा लिपस्टिक्स नहीं रखी हैं बिकॉज 2 शेड्स काफ़ी हैं, और ये 2 वही शेड्स हैं जो ज़्यादातर आई यूज़, बिकॉज क्या होता है कि वो शेड ही नहीं मिलता और फिर कुछ भी उल्टा सीधा शेड लगा के मेरे को जाना पड़ता है, जिसकी वजह से मेरा बहुत ही बेकार मेकअप कभी कभार लगता है। सो दैट्स वाई देन आई जस्ट पुट 1 आई लाइनर ऑल्सो, दो आई डोंट यूज़ आई लाइनर मच। और ये मेरा कोम है, दिस इज़ माई नीम कोम, बिकॉज ये भी बहुत ऐसी चीज़ है कोम की खो जाता है, सो अभी जो है नहीं खोएगा बिल्कुल भी, यहीं पे रहेगा। और ये एक बॉक्स है जिसके अंदर मैंने ब्रश वगैरह रखे हुए हैं, और इसमें भी ये ब्लश, ये चिकन टेंट रखा हुआ है, देन मैक्स फैक्टर का ये क्या बोलते हैं इसे, क्रीमी ब्लश, ये भी रख दिया इसमें। और इसमें है एक मस्कारा, और ये हैं थोड़े ब्रशेस, इट्स लाइक अ ब्रश सेट, आई शेडो वगैरह जिससे मैं लगा लूँ अच्छे से। वैसे तो मैं हाथ से लगा लेती हूँ, बट मैंने रख दिया कि कभी मन करेगी अच्छे तरीके से। तो बस इस ड्रॉर के अंदर है ये सारी चीज़ें। और हाँ, एक सेल भी है, मेरा कॉफ़ी फ्रॉथर मिल नहीं रहा है, ये सेल उसके लिए ढूंढ के रखा हुआ है। कभी जब फ्रॉथर मिलता है तो सेल नहीं मिलता, जब सेल मिलता है तो फ्रॉथर नहीं मिलता, तो मुझे समझ नहीं आ रहा है अभी क्या है, कहाँ गया वो। कॉफ़ी पता नहीं हम कब पियेंगे अच्छे से फ्रॉथ करके, वो तब से ट्राई नहीं हुआ है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ये जो है ये टॉफ़ी का छिलका नहीं है, इसके अंदर ना एक तो ये रखा हुआ है केबल, USB टू लैपटॉप कनेक्टर, और फिर ये टॉप्स रखे हुए हैं ये वाले, बिकॉज मैं सुबह सुबह ना इस तरीके के टॉप्स पहन के जाना चाहती हूँ कभी कभार। क्या मजबूरी थी क्या, मुझे मिला नहीं, वो नहीं मिल रहा था, वो जो इसका तमीज से रखने का होता है ना, तो मैंने ये रैपर देखा तो मैंने कहा चलो इसको यूज करता है, बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट। बट कोई बुरा लग रहा है देखना, पता है जब मैं अंदर रख रही थी मम्मा कह रही कूड़ा क्यों जमा कर रही हो मैंने कहा कूड़ा नहीं है इसके अंदर, इयररिंग्स नहीं, फेंक ना दे। सो या
दैट वॉज ऑल। तो मैंने आपको पूरी अपनी ड्रॉर दिखा दी है कि मैंने किस तरीके से सेट करा हुआ है। ये इतनी बुरी तरीके से सेट हुई हुई थी, बट नाउ आई जस्ट केप्ट इट। सना प्लीज रुको ना, 5 मिनट और, जस्ट 5। सना बहुत अच्छी है, हमारी बहुत मदद करी आज सना। और सना अब तुम मुझसे इस ड्रॉर से रिलेटेड अगर कुछ क्वेश्चन पूछना चाहती हो तो पूछ लो। तुम्हारे पास सिर्फ तब तक का टाइम है क्वेश्चन का, जब तक कि मैं ये वापस आती हूँ सब। तो तुम पूछ लो, तुम्हें जो भी क्वेश्चन पूछना है। 3 most necessary things In this in this drawer. 3 most necessary things. Like you use it like daily on daily basis. Comb, definitely, neem comb. Then my watch and lip and cheek tint. Yeah. Okay. ये बहुत necessary है इस drawer में. Anything else? क्या पूछूं? Oh, you're out of question. That's so sad. मुझे एक स्क्रंची भी रखना है by the way, but ये अभी पूरा सा हो रहा है। मैं एक पूरा स्क्रंची का बॉक्स बनाऊंगी क्योंकि इधर उधर हो गए सारे, और कुछ मैंने ऑर्डर भी करा है। सो या स्क्रंची भी आएंगे, तो ये मैं लगा के बैठ जाती हूँ बिकॉज अब सोने का टाइम होने वाला है गाइस। या सो दैट वाज माय ड्रॉअर। सना ने तो मेरे से कोई क्वेश्चन पूछा नहीं है, तो सना मैं तुमसे क्वेश्चन पूछती हूँ, क्या तुम ये ड्रॉअर में से यूज करोगी चीजें? जरूर। तो ये बताओ कि क्या तुम्हारे इसमें से 3 फेवरेट चीजें हैं? मुझे एक्चुअली याद भी नहीं क्या था। बट मुझे आई क्रीम की बहुत जरूरत है, वो जो अंडर आई क्रीम थी। अंडर आई क्रीम यूज करोगे? बहुत। और क्या था, लाइक वॉच और क्या था, आई फॉरगॉट। वॉच, अंडर आई क्रीम एंड व्हाट मोर? क्या था उसमें? प्लीज एक बार खोलिएगा उसे, लाइक ऊपर से। Oh ma'am, please. Oh, sorry. Yeah, you can just look. Oh yeah, this tint, my favorite, my lip and favorite. cheek tint. Okay. Oh no, sorry. Okay. Oh no. Not tint. I mean that mist thing. Oh yeah, the mist. perfume or whatever yeah, the it mist is like super amazing. इसका रिव्यू मैंने बनाया नहीं, लेकिन आई थिंक मैंने काफी ब्लॉग्स में बोल दिया कि I just love it. You have to get more of too these. good यार. It's very good. और लाइट स्मेल है बहुत थी, मुझे ऐसी अच्छी लगती है, लाइट सी स्मेल होती है। इसी बात पे एक गाना, Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. नाइट का पता नहीं, मेरी बोन्स अकड़ गई हैं, प्लीज ये ले लो मुझसे। Thank you so much. तो एंड करूँ ब्लॉग को? या श्योर, जल्दी। Okay guys, तो ये था मेरा What's in my drawer. That was again a random idea, just came out of my mind. By the way, सना तुम वो कब करोगी अपना? तुम अपने कूपन यूज ही नहीं कर रही हो? Like after exams. And सना तुम्हें मैं बता देती हूँ कि मैंने अभी फिर से कुछ ऑर्डर करी हैं चीजें। I'm like super excited. मैंने तो फ्रॉथर भी नहीं देखा, कौन सा फ्रॉथर? मेरी तो सैलरी बनते ही चली जाती है, क्या हो रहा है मेरे साथ ये? फ्रॉथर कौन सा है? हाँ, फ्रॉथर कॉफी फ्रॉथर जो ऑर्डर किया था नहीं देखा का। अरे कॉफी भी पिला रखी है तुम लोगों को? I don't remember, no. अच्छा मे बी हम लोगों ने पियो। अच्छा क्या मंगाया आपने? I just ordered a frother and उसके साथ काफी कॉफी के सैशे आए हुए थे, अलग अलग फ्लेवर्स, वैनिला, बटरस्कॉच एंड दीस काइंड ऑफ फ्लेवर्स। नहीं अब क्या मंगाया आपने जो आप I'll tell you, that's a secret. Like random things, most of the things are like related to skincare, the same things. ये मिस्ट से नहीं मंगाया आपने? Not mist, but yeah, same things. Serum and all. So yeah, कहने का मतलब ये है कि बहुत ज़्यादा फिजूल खर्ची हो रही है आजकल, तो मेरे को अपने हाथ पे कंट्रोल नहीं है यार, क्या करूँ। तो लेकिन मैं ना सोच रही हूँ मैं फूड ब्लॉगर बन जाऊंगी। मैं स्किन केयर पे बहुत लुटा चुकी, अब मैं बनूंगी फूड ब्लॉगर, दुनिया का एक चीज नहीं छोड़ूंगी, सब खा जाऊंगी। या तो अभी हमने रिसेंटली देखा नहीं था, अफगानी मोमोज ट्राई करे थे, कौन से कहाँ से ग्रिल रेस्टोरेंट से। तो अभी देखिएगा, अभी कुछ बहुत जल्दी हम फिर से कुछ ट्राई करेंगे और आपको इसके बहुत अच्छे अच्छे रिव्यूज देंगे अगर हमें अच्छा लगेगा तो। और स्पॉन्सर्ड वीडियोस बिल्कुल भी नहीं होंगी, सारे हमारे ऑथेंटिक रिव्यूज जाएंगे। तो अगर आपको इंटरेस्ट है फूड में, जो कि मुझे इतना तो नहीं है लेकिन हाँ जंक फूड में थोड़ा है, तो आप जरूर रिलेट कर सकते हैं ब्लॉग को अगर आप चाहें तो। प्लीज कमेंट करिएगा कि फूड ब्लॉग्स चाहिए तो ही बनाएंगे, वरना नहीं बनाएंगे। मेरा हार्ट टूट रहा है, प्लीज। ओके यार, सना बहुत ज्यादा देर से बेचारी हमारी हेल्प कर रही है, सो हम इस ब्लॉग कर देते हैं एंड। तो थैंक यू सो मच गाइस फॉर वाचिंग द ब्लॉग। आई होप यू गाइस लाइक इट। प्लीज डू लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब एंड डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन फॉर मोर नोटिफिकेशंस। I'll be back with new videos super soon. 안녕하세요. Okay, so as you can just see my vibe, ये देखिए, that's the reason why I put that this thing light and the drawer, because I just love this vibe. So yeah, तो अभी सीन ये है कि वो है मेरे कल के कपड़े रेडी, पूरा मेरा पर्स, जैकेट मेरे को ढूंढनी है जिसमें मेरी की एंड ऑल है, वो सानिया आई थिंक पहनी हुई है। सो एवरीथिंग इज़ लाइक अरेंज्ड। इट्स जस्ट अभी 12 बज रहे हैं और मैंने अभी तक खाना नहीं खाया, सो मेरे को मन नहीं कर रहा उठने का, बट थोड़ा सा खाना ज़रूरी है।
कल जो है मेरा बहुत ही हेक्टिक डे होने वाला है, बिकॉज कल है हमारे यहाँ प्रैक्टिकल एग्ज़ाम, सो काफ़ी लंबा दिन जाएगा कल का. सो या गुड बाय. दैट्स द हाईलाइटर. सारा हाईलाइटर गिर गया था मेरे हाथ पे, दैट्स वाई इतना चमक रहा है. ओके, सो दैट इज़ आवर डिनर. व्हाट इज़ दिस? नहीं मतलब कौन सा चिकन डिश, क्या है इसका नाम, क्या है? कोरमा. एंड दिस इज़ नहारी, एंड दिस इज़ रोस्टेड, एंड दिस इज़ रोटी, एंड यस दैट्स इट.